Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students, and welcome to lecture number 16. Today's lecture is about hedging strategies using future contracts. We are going to discuss the similar topics about the hedging. Jaisa ki students aapko bataya ki hedging ki different humne strategies padhi. We have been talking about the hedging ratios and also that what is the rolling on the hedge. Humne beta ke bare mein padha tha aur maine aapse kaha tha ki hum agle lecture mein बीटा के बारे में पढ़ेंगे कि अगर हम बीटा को चेंज कर दें तो क्या होता है. प्लस ऑल्सो स्टूडेंट्स सम ऑफ द न्यू कॉन्सेप्ट्स लाइक ओवर हेजिंग क्या होती है. ओवर हेजिंग क्या होती है, एनी आइडिया? ओवर हेजिंग से मतलब यह है कि समटाइम्स ऐसा होता है कि आपको परहैप्स हेजिंग की इतनी जरूरत नहीं होती और आप whatever is required for hedging, आप hedging की amount से ज्यादा की hedge कर देते हैं. Like if you want to hedge 200 million के future contracts, तो हो सकता है कि आपको जो आपने जो contracts लिए थे, अगर आपने $200 की hedging करनी थी, तो हो सकता है कि आपने उसके लिए 300 या 250 contracts ले लिए हों, जो कि उस particular amount से ज्यादा हैं. अब इस सूरत में क्या किया जाए, ओवर हेजिंग क्या होती है, एंड हाउ डज द मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशंस दे कम अक्रॉस विद दिस प्रॉब्लम. ओवर हेजिंग से रिलेटेड क्या प्रॉब्लम्स हैं, एक शॉर्ट सी स्टोरी आपको सुनाऊंगी एंड यू विल कम टू नो के ओवर हेजिंग की क्या होती है और ओवर हेजिंग के होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए और हम उसको किस तरह से अवॉइड कर सकते हैं. सो लेट मी शेयर यू विद दिस MNC स्टोरी. द क्वेश्चन इज, शुड एन MNC risk over hedging? Should an MNC risk over hedging? Point. I will tell you two things. First is going to be point. And second one is going to be the counterpoint. Dono main aapko aspect bataungi is question ke against, that should an MNC risk over hedging. So point is, yes, MNCs have some unanticipated transactions that occur without any advance notice. Achha ji, point ye hai ki jo multinational corporations hoti hain unko over hedging karni chahiye. Why? Because there are certain unanticipated transactions that occur without any advance notice. Kuch aisi unanticipated transactions hoti hain jo ke bagair notice ki hoti hain. Unanticipated se matlab ye hai ki jiski hum umeed nahi kar rahe hote ya jiske bare mein hum expect nahi kar rahe hote ke is tarah se hone ja raha hai. They should attempt to forecast the net cash flows in each currency due to the unanticipated transactions based on the previous net cash flows for that currency in a previous period. Even though it would be impossible to forecast the volume of these unanticipated transactions per day, it may be possible to forecast the volume on a monthly basis. अच्छा जी, अब unanticipated transactions या जिन transactions के बारे में आप अंदाजा नहीं लगा सकते या जिन transactions के बारे में आप sure नहीं हो कि ये होंगी या नहीं होंगी, उनके बारे में ये कहा गया कि आप उनको daily तो forecast नहीं कर सकते, but somehow you can forecast them on monthly basis, right? For example, if an MNC has net cash flows between 3 million and 4 million Philippines pesos every month, it may presume that it will receive at least 3 million pesos in each of the next few months unless conditions change. Like agar range ye aati hai na ki 3 to 4 million Filipino jo pesos hain wo aapki net cash flow position hai, to uska matlab hai ki aapki on average jo hai wo 3 मिलियन तो मिनिमम जरूर होगी. मेरी बात समझिए, जैसे आपको मैं एक छोटी सी और एग्जांपल देती हूँ कि अगर आपके बिजनेस में लेट्स से आपको एक छोटा सा रिटेल स्टोर है और इस रिटेल स्टोर से आपको पर मंथ के हिसाब से लेट्स से 40,000 की सेविंग होती है, 40 to 45,000 अराउंड अबाउट 40 to 45, तो इसका मतलब ये हुआ कि हमारी जो मिनिमम अमाउंट है वो 40,000 है. इसका मतलब है कि 40,000 हमें यूजली हो जाते हैं या वी आर क्वाइट श्योर अबाउट
those 40,000 के वो हमें जनरेट होंगे या हमारा जो कैश फ्लो है वो 40,000 जरूर जनरेट होगा. दैट इज बेसिकली द पॉइंट. ओके, सो इट मे प्रिज्यूम दैट इट विल रिसीव एटलीस्ट 3 million pesos इन ईच ऑफ द नेक्स्ट फ्यू मंथ्स अनलेस कंडीशंस चेंज. तो वी आर प्रीटी श्योर अबाउट 3 million. हमें 3 million के बारे में इतनी श्योरिटी जरूर है कि 3 million हमें जरूर मिलेंगे एज कम्पेयर टू दी अदर अमाउंट. यानी 4 million तो नहीं लेकिन 3 million के बारे में, 3 to 4 है ना, तो उसका मतलब यह कि मिनिमम जो रेंज है दैट इज 3 million वो हमें मिल जाएंगे किसी न किसी तरह. Thus it can hedge a position of 3 million in pesos by selling the amount of pesos forward or buying put options on that amount of pesos. Any amount of net cash flow beyond 3 million pesos will not be hedged, but at least the MNCs may able to hedge the minimum expected net cash flows. कहने का मतलब ये हुआ कि जो मिनिमम नेट कैश फ्लो है दैट इज 3 million, उसको आप हेज कर लें, बाकी को आप छोड़ दें, बिकॉज बाकी का जो है वो दैट इज अनएंटिसिपेटेड, उसके बारे में आपको यकीन नहीं है या उसके बारे में यू आर नॉट प्रीटी श्योर अबाउट दैट. काउंटर पॉइंट, नो, एमएनसीज शुड नॉट हेज अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शंस. एमएनसीज जो है दे शुड नॉट बी हेजिंग द अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शंस. व्हाई? व्हेन दे ओवर हेज द एक्सपेक्टेड नेट कैश फ्लोज इन अ फॉरेन करेंसी दे आर स्टिल एक्सपोज टू द एक्सचेंज रेट. पॉइंट तो हमने ये कह दिया कि अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शंस को हेज कर लेना चाहिए, बट एटलीस्ट मिनिमम जो आपकी एंटिसिपेटेड कैश फ्लो है उसको आप जरूर हेज कर लें. पॉइंट ये था. काउंटर पॉइंट ये कहता है कि आप हेज ना करें. वाई? क्योंकि जो अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शन है वो भी अगर आप ओवर हेजिंग कर लें तो एक्सचेंज रेट की वजह से आपको लॉस हो सकता है. इफ दे सेल मोर करेंसी शॉर्ट फ्रॉम फॉरवर्ड कॉन्ट्रैक्ट देन देयर नेट कैश फ्लोज दे विल बी एडवर्सली इफेक्टेड बाई इंक्रीज इन द वैल्यू ऑफ द करेंसी. देयर इनिशियल रीजन फॉर द हेजिंग वर टू प्रोटेक्ट अगेंस्ट द वीकनेस ऑफ द करेंसी, but the overhedging described here would cause a shift in their exposure. Overhedging does not insulate an MNC against exchange rate risk, it just changes the mean by which the MNC is exposed. To counter point ye kehta hai ke overhedging karne se bhi aap you are not basically you cannot save yourself from the adverse movement of the exchange rate. तो इसलिए ओवर हेजिंग नहीं करनी चाहिए, लाइक क्योंकि ओवर हेजिंग करने से अगर आप कर भी लें तो इवन देन यू आर एक्सपोज टू द एक्सचेंज रेट रिस्क. अच्छा, हु इज करेक्ट एंड व्हाट इज योर पॉइंट ऑफ व्यू? क्या ओवर हेजिंग करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए? अच्छा, अब उसका जवाब ये है या उसका आंसर ये है कि यस वी कैन डू सम सॉर्ट ऑफ ओवर हेजिंग. ये मेरा रिप्लाई है या ये आप ये समझ लें कि ये मैं कह रही हूं कि दिस शुड बी लाइक दिस एज अ सोल्यूशन, लेकिन आप जो है वो अपना सोल्यूशन भी इसमें दे सकते हैं. रिपीट करती हूँ. नंबर वन वाज पॉइंट ये है कि ओवर हेजिंग हम करेंगे अनएंटिसिपेटिंग के साथ, हेजिंग कर लें हम अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शन के साथ जो हमारा मिनिमम लेवल है. लाइक जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दी, अगर 3 to 4 million फिलिपीनी पैसोज हैं तो आप 3 million की अमाउंट पे हेजिंग कर लें, क्योंकि 3 million जो कैश फ्लो है वो आपका फॉर श्योर शॉर्ट आपको आएगा. तो बाकी की जो ट्रांजेक्शन्स हैं वो अनएंटिसिपेटेड है, आप उसकी बेशक हेजिंग ना करें. लेकिन काउंटर पॉइंट ये कहता है कि आप हेजिंग करें ही ना अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शन्स के ऊपर, क्योंकि एक्सचेंज रेट रिस्क से आप फिर भी एक्सपोज रहेंगे. इसलिए ओवर हेजिंग नहीं करनी चाहिए या हेजिंग करनी ही नहीं चाहिए, बिकॉज अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शन हैं तो यू विल बी एंडेड अप विद दी ओवर हेजिंग. अच्छा जी, अब इसको सॉल्व कैसे करना है? द आंसर इज कि एन अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शन में, जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल दी, 3 to 4 million फिलिपिनी पैसोज हैं, तो उसमें हम क्यों ना 3 million की जो फिलिपिनी पैसोज हैं उसको हेज कर लें और बाकी को छोड़ दें, बाकी को हम ऑप्शंस में कर लें. जो 3 million है उसको हम फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स में सेव कर लें और बाकी के जो 1 million बचते हैं, लाइक 3 to 4 million है ना, 1 million आपकी अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शन है, तो 1 million को हम ऑप्शंस में ऑप्शन डेरिवेटिव्स के थ्रू हम उसकी हेजिंग कर लें. अब ऑप्शन डेरिवेटिव्स के थ्रू अगर हम हेजिंग कर लेंगे तो ऑप्शंस में हमारे पास राइट है, वी मे एक्सरसाइज इट और वी मे नॉट एक्सरसाइज इट. इफ वी सी के मार्केट प्राइस बेहतर है और हमें प्रॉफिट हो सकता है तो वी विल एक्सरसाइज इट. अगर हमें लगेगा कि मार्केट प्राइस कम है तो हम अपने ही ऑप्शन को एक्सरसाइज कर लेंगे, जो हमारा एग्रीमेंट था हम अपने राइट को यूज कर लेंगे. तो इस तरह से जो मिनिमम अमाउंट थी या आप ये कह लें जो फिक्स्ड अमाउंट थी, एंटिसिपेटेड अमाउंट थी, वो तो आपकी हो गई हेज. जो बाकी का रिमेनिंग 1 million था,
या जो बाकी की अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शन थी उसको आप विद रिमेनिंग यू नो ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट्स के थ्रू हैच कर सकते हो. सो दिस वाज वन ऑफ द सॉल्यूशन बाय विच वी कैन डील विद द एंटिसिपेटेड एंड अनएंटिसिपेटेड ट्रांजेक्शंस. सो डियर स्टूडेंट्स, लेट्स स्टार्ट विद द फॉर्मल लेक्चर ऑफ अबाउट द हेजिंग स्ट्रैटेजीज. वी हैव बीन टॉकिंग अबाउट लार्जली अबाउट द हेजिंग स्ट्रैटेजीज यूजिंग फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स, और हमने इसके बारे में बहुत ज्यादा बात की है. मैंने आपको हेज वर्सेज नो हेज डिसीजंस भी बताए, और मैंने आपको ये भी बताया कि हम मनी मार्केट हेज कैसे कर सकते हैं, फॉरवर्ड हेज कैसे कर सकते हैं, ऑप्शंस के थ्रू कैसे कर सकते हैं, सब के हमने कॉस्ट बेनिफिट भी बड़े, ओवर हेजिंग का भी मैंने आपको कॉन्सेप्ट दिया, एंड सो मेनी थिंग्स. हेज रेशियो मैंने आपको कैलकुलेट करना सिखाई है कि हेज रेशियो से हम मिनिमम नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स शॉर्टेड कितने होंगे वो हम कैलकुलेट करेंगे, सो ऑन एंड सो फोर्थ. अच्छा स्टूडेंट्स, आज का लेक्चर भी बहुत इंटरेस्टिंग है. कुछ हम करेंगे एक्सरसाइजेस, कुछ करेंगे न्यूमेरिकल्स, कुछ पॉइंट्स मैं रिवाइज कराऊंगी आपको फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ हेजिंग स्ट्रेटजीज के हवाले से. कुछ चीजें जो हमने प्रीवियसली डिस्कस की हुई हैं उनको हम कंक्लूड करने जाएंगे. सो फर्स्ट ऑफ ऑल चेंजिंग बीटा, हम बीटा के बारे में बात कर रहे थे. जस्ट टू गिव यू एक ब्रिक्स सा ओवरव्यू देने के लिए कि वट इज मैंट बाय द चेंजिंग द बीटा एंड वट डज इट मीन. पहले हम इसका एक छोटा सा फार्मूला लिख लेते हैं विच यू नो, नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स टू बी शॉर्टेड. वेयर n star is equal to number of contracts to be shorted this is beta. और beta की interpretation मैंने आपको बताई थी, systematic risk है और किस तरह से अगर 0.5 हो या 2 हो उसका मतलब क्या होता है. Where P is the current value of the portfolio, and A is the current value of the stock underlying okay. Changing beta, what positions is necessary to reduce the beta of the portfolio to 0.75 and what position is necessary to increase the beta of the portfolio to 2. ab kya position hame chahiye ki beta agar hum change karna chahe to 0.75 ya 0.2 pe. Isse related hum ek chota sa numerical karenge. We illustrate this formula by giving an example to you. Suppose value of S&P 500 index is equal to 1000, value of the portfolio, what is that, back pe jaye, this is the value of the portfolio P, isko humne kya diya P, value of the portfolio $5 million, beta of the portfolio $1.5. since each contract is on 250 times the index,
x, A is equal to 25,000, 1,000 into 250. So, formula में put करें, beta, P की जगह पे आपने लिखा 5 million, और A की जगह पे आपने लिखा 25,000. Let's calculate it. अच्छा, अगर हम इसके बीटा को रिड्यूस कर दें 2.75 तो क्या हो जाएगा? बैक स्लाइड पे जाएं. What position is necessary to reduce the beta of the portfolio to 0.75? अब अगर हम 0.75 पे, ये बीटा की वैल्यू 1.5, अगर हम इसको 0.75 कर दें मल्टीप्लाइड बाय 5 मिलियन, डिवाइडेड बाय 250,000, 0.75 इंटू 5 मिलियन, डिवाइडेड बाय 15. So number of contracts to be shorted is 15. Back slide पे जाएं. What position is necessary to increase the beta of the portfolio to 2? अगर हम portfolio का beta 2 पे ले जाएं तो क्या होगा? यहाँ value लिखें. आप देख रहे हैं students के beta की value को change होने से number of contracts to be shorted किस तरह से different आ रहे हैं. I'm sure you are getting the point cleared. Multiplied by 2, divided by 40. So, in general, the change of beta, जैसे अगर आप 1.5 से कम किया, तो आपके जो contracts हैं, वो भी कम हो गए. अगर आपने उसको ज्यादा किया, तो number of contracts to be shorted, they are gonna be increased. जैसे कि आपने देख लिया students के बीटा की वैल्यू को चेंज करने से हमारे नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स जो हमने शॉर्ट करने हैं दे आर गोइंग टू बी चेंज्ड. सो दिस वाज द एग्जांपल ऑफ हाउ वी कैन चेंज द वैल्यू ऑफ द बीटा एंड हाउ द बीटाज वैल्यू चेंज इज गोइंग टू अफेक्ट द नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स टू बी शॉर्टेड. नाउ हेजिंग द प्राइस ऑफ एन इंडिविजुअल स्टॉक. इफ वी आर गोइंग टू हेज द प्राइस ऑफ एन इंडिविजुअल स्टॉक, it is going to be just like similar if we are going to hedge a portfolio. So it is just like similar to hedging a portfolio. It does not work as well because only the systematic risk is hedged. Kyunki hum sirf systematic risk ko hedge kar sakte hain. The unsystematic risk that is unique to the stock is not hedged. Jo unsystematic risk hai stock ka, usko hum hedge nahi kar sakte. So it is just like that. The hedge is appropriate when the investor feels that the stock will outperform the market but is unsure about the performance of the market. So hedge us waqt appropriate hoga, hedge karna us waqt appropriate hoga when investor feels ke stock jo hai that is gonna outperform the market. Stock jo hai wo outperform karega. Outperform se kya matlab hai? Ke stock jo hai wo bahut behtar perform karega. Like agar market ke andar 1% change hai to stock ke andar perhaps 2% change hai ya 50% change hai. तो अगर तो इन्वेस्टर को ये श्योरिटी हो कि जो स्टॉक है वो आउट परफॉर्म करेगा तो देन हेजिंग इज बेटर. बट इट इज अनश्योर अबाउट द परफॉर्मेंस ऑफ द मार्केट. लेकिन उसको मार्केट की परफॉर्मेंस का पता ना हो कि मार्केट की परफॉर्मेंस के क्या डायमेंशन है. इट कैन ऑल्सो बी यूज बाय एन इन्वेस्टमेंट बैंक दैट हैज अंडर रिटन अ न्यू इशू ऑफ द स्टॉक एंड वॉन्ट्स प्रोटेक्शन अगेंस्ट मूव इन द मार्केट एज अ होल. और ये कोई इन्वेस्टमेंट बैंक भी यूज कर सकता है फॉर हेजिंग पर्पस. कि इट कैन बी यूज्ड बाय इन्वेस्टमेंट बैंक दैट हैज अंडर रिटन अ न्यू इशू. इन्वेस्टमेंट बैंक का फंक्शन जैसा कि स्टूडेंट्स आपको पता है कि दे आर बेसिकली टू अंडरराइटिंग का फंक्शन होता है. अंडरराइटिंग से मतलब यह है कि जो फर्स्ट टाइम न्यू स्टॉक्स मार्केट में जाने वाले हैं उनको लेके इन्वेस्टमेंट बैंक फर्स्ट टाइम लॉन्च करता है, अंडरराइटिंग करता है, आईपीओस करता है, दैट इज इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग. और ये सारा इन्वेस्टमेंट बैंक अपने कमीशन की बेसिस के ऊपर करेगा.
और ये हेजिंग उस वक्त भी ज्यादा ज्यादा बेहतर हो सकती है. इट कैन ऑल्सो बी यूज बाय एन इन्वेस्टमेंट बैंक दैट हैड अंडर रिटन अ न्यू इशू ऑफ द स्टॉक एंड वॉन्ट्स प्रोटेक्शन अगेंस्ट मूव्स इन द मार्केट एज अ होल. ओके ओके लेट्स डू अनदर प्रॉब्लम रिलेटेड विद द एक्सपोजर टू द प्राइस ऑफ एन इंडिविजुअल स्टॉक. ओके आई एम गोइंग टू राइट इट डाउन फॉर यू. कंसिडर एन इन्वेस्टर who in June holds ₹20,000 IBM shares each worth 100 The investor feels that the market will be very volatile. Over the next month but that IBM has a good chance of outperforming the market. स्टूडेंट मैंने अभी आपसे ये मेंशन किया था कि हेजिंग उस सूरत में ज्यादा बेहतर होगी व्हेन यू नो कि स्टॉक जो है वो आउट परफॉर्म करना जा रहा है एज कंपेयर टू द मार्केट आउट परफॉर्मिंग द मार्केट. द इन्वेस्टर डिसाइड्स टू यूज The August future contract on the S&P 500 to hedge the position during the 1 month period the beta of IBM is estimated at 1.1 kya matlab hai is beta ka any idea मार्केट का बीटा होता है 1.1 का मतलब है कि एनी स्लाइट चेंज इन द मार्केट देयर इज गोइंग टू बी अ चेंज इन द रिटर्न्स ऑफ दिस पर्टिकुलर स्टॉक. द करंट लेवल ऑफ द इंडेक्स इज 900 and the current future price for the August contract on the S&P 500 is 908
Each contract is for delivery of 250 times the index. In this case, P की value क्या होगी? Value of the portfolio. In this case, P is equal to 20,000. ये into 100. ये. So this is the value of the portfolio, and A is equal to 900 into 250. ये करंट प्राइस 900 और ये आपकी डिलीवरी प्राइस से मल्टीप्लाई करेंगे, यू विल गेट A. ओके, सो नाउ द नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स टू बी शॉर्टेड इज इक्वल टू, गेस करेंगे सेम फार्मूला, स्टार इज इक्वल टू बीटा और दिस पी डिवाइडेड बाय ए. बीटा की वैल्यू क्या है? 1.1 इनटू पुटिंग द वैल्यूज, ये आपका पी है, दिस इज ए, सॉरी इसको आपने मल्टीप्लाई नहीं किया, इसको मल्टीप्लाई कर लें. 900 into 250, that makes 2,25,000. अच्छा जी, P की वैल्यू है 2,000,000, A की वैल्यू दिस वन, सॉल्व करें. नाइन पॉइंट सेवन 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 काफी बड़ी सी वैल्यू है, आपके पास भी यही आई है, कैलकुलेटर है ना, सो वी कैन 7 को हम राउंड ऑफ करके कर देंगे 9.78. सो दीज आर द नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स, आप ये कह लें तकरीबन 10 कॉन्ट्रैक्ट्स, सो अप्रोक्सीमेटली इक्वल टू 10. सो राउंडिंग इट टू द नियरेस्ट इंटीजर, द हेजर शॉर्ट्स 10 कॉन्ट्रैक्ट्स क्लोजिंग आउट द पोजिशन 1 मंथ लेटर. अब अगर हम इसकी प्राइस को राइज कर लें तो अगेन देर इज गोइंग टू बी चेंज. अगर हम बीटा की वैल्यू को चेंज करें, अगर बीटा स्टॉक का इंक्रीज हो जाता है या डिक्रीज हो जाता है, सिमिलरली जो डिलीवरी है, ईच कॉन्ट्रैक्ट की डिलीवरी है, उसकी प्राइस को चेंज कर लें, तो देर इज गोइंग टू बी द डिफरेंस इन द आंसर्स. तो स्टूडेंट्स, बेसिकली दिस इज अबाउट हाउ वी कैन, हाउ द एक्सपोजर ऑफ द प्राइस ऑफ एन इंडिविजुअल स्टॉक दैट हैज इफेक्ट विद रिस्पेक्ट टू द हेजिंग प्रिंसिपल. सो नाउ मूविंग ऑन, वाई हेज इक्विटी रिटर्न्स, इक्विटी रिटर्न्स को हम क्यों हेज करते हैं, व्हाट इज द रीजन? वी मे वांट टू बी आउट ऑफ द मार्केट फॉर अ वाइल, हेजिंग अवॉइड्स द कॉस्ट ऑफ सेलिंग एंड रीपर्चेजिंग द पोर्टफोलियो. सपोज स्टॉक्स इन योर पोर्टफोलियो हैव एन एवरेज बीटा ऑफ 1, बट यू फील दैट दे हैव बीन चोजन वेल एंड विल आउट परफॉर्म द मार्केट इन बोथ गुड एंड बैड टाइम्स. हेजिंग इंश्योर्स दैट द रिटर्न यू अर्न इज द रिस्क फ्री रिटर्न प्लस द एक्सेस रिटर्न ऑफ योर पोर्टफोलियो ओवर द मार्केट. तो हेजिंग से आपको इस बात की श्योरिटी मिल जाएगी, दैट इज यू आर गोइंग टू अर्न द इंटरेस्ट दैट इज गोइंग टू बी द रिस्क फ्री रिटर्न प्लस द एक्सेस रिटर्न ऑफ योर पोर्टफोलियो ओवर द मार्केट. सो दिस इज अबाउट वाई यू हैज द इक्विटी रिटर्न्स. नाउ रोलिंग द हेज फॉरवर्ड, वी कैन यूज अ सीरीज ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट टू इंक्रीज द लाइफ ऑफ अ हेज. जैसे कि मैंने आपको लास्ट लेक्चर में मैंने इस बात का जिक्र किया था कि अगर आप रिपीटेडली शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट्स, छोटे छोटे कॉन्ट्रैक्ट्स को आप करते जाएं, बड़ा करते जाएं, सॉरी शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट्स को रिपीट करते जाएं, तो अल्टीमेटली इट इज गोइंग टू बी मोर इफेक्टिव. या अगर आप लॉन्ग टर्म सिंपल एक को लें तो वो ज्यादा इफेक्टिव होगा, अगर शॉर्ट टर्म रिपीटेडली लें तो एक पॉइंट ऐसा आएगा जबकि उसकी इफेक्टिवनेस इतनी ज्यादा नहीं होगी.
So each time we switch from one contract to another, we incur a type of a basis risk. And what is the basis risk? Can you remember? Kisi ko yaad hai? Yes, that is the difference between the spot and the future price. So every time we enter into a specific kind of a future contract, वहाँ पे आपकी चेंज आ जाती है, वहाँ पे आपका एक जो है ना बेसिस रिस्क, उस चेंज की वजह से आपका बेसिस रिस्क इवॉल्व हो जाता है. सो वी आर गोइंग टू यूज द सीरीज ऑफ फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स टू इंक्रीज द लाइफ ऑफ अ हेज. सो समटाइम्स द एक्सपायरेशन डेट ऑफ हेज इज लेटर देन द डिलीवरी डेट्स ऑफ ऑल द फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स टू बी यूज. द हेजर मस्ट देन रोल द हेज फॉरवर्ड बाय क्लोजिंग आउट वन फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट एंड टेकिंग द सेम पोजिशन इन द फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट फॉर सम लेटर डिलीवरी डेट. आप एक कॉन्ट्रैक्ट को छोड़ के दूसरा कॉन्ट्रैक्ट ले लें फॉर सम लेटर डिलीवरी डेट. इस तरह से आपका जो हेज है दैट इज गोइंग टू बी द रोल फॉरवर्डेड ओवर. ओके, नाउ सम क्वेश्चंस एंड रिवीजंस एंड सम न्यूमेरिकल्स. अंडर व्हाट सर्कमस्टांसेस आर अ शॉर्ट हेज एंड अ लॉन्ग हेज अप्रोप्रिएट. शॉर्ट हेज का मतलब था टू सेल फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट एंड अ लॉन्ग हेज का मतलब था टू बाय फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट. अब ये किस तरह की सूरत हाल में बेहतर है या हमें कब लेने चाहिए, दीज आर दी पॉइंट्स टू बी रिमेम्बर्ड. इसी किस्म के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं वाइल यू आर अटेम्प्टिंग योर क्विजेज, योर असाइनमेंट्स, योर मिड टर्म एग्जाम्स एंड फाइनल्स. तो इस तरह के जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं दे मस्ट बी रिमेम्बर्ड. अ शॉर्ट हेज मीन्स अ शॉर्ट हेज इज अप्रोप्रिएट वेन अ कंपनी ओन्स एन एसेट एंड एक्सपेक्ट्स टू सेल दैट एसेट इन द फ्यूचर. जब शॉर्ट हेज उस वक्त अप्रोप्रिएट होता है जब कोई कंपनी जो है वो कोई एसेट ओन करे एंड दे एक्सपेक्ट टू सेल दैट एसेट इन सम फ्यूचर टाइम. It can also be used when the company does not currently owns the asset but expects to do so at some time in future. अच्छा, ये उस वक्त भी हो सकता है जब कंपनी के पास कोई एसेट ना हो लेकिन वो ये एक्सपेक्ट कर रही हो कि वो एट सम फ्यूचर टाइम उसके पास वो एसेट आ जाएगा. उस तरह की सूरत हाल में शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट्स या शॉर्ट हेजेस जो है वो शॉर्ट हेजेस जो है वो ज्यादा अप्रोप्रिएट है. शॉर्ट हेजेस अप्रोप्रिएट व्हेन अ कंपनी ओन्स एन एसेट एंड एक्सपेक्ट्स टू सेल दैट एसेट इन द फ्यूचर. जब किसी कंपनी के पास कोई एसेट हो और वो ये उम्मीद करे कि ये उसको थोड़े अरसे में इसको सेल करना चाहती है. फॉर एग्जाम्पल वी कैन टेक द एग्जाम्पल ऑफ क्रॉप्स जो कि खड़ी फसलें हैं, उनको पता है कि ये थोड़े अरसे में बन जाएंगी, पक्के तैयार हो जाएंगी और हमने इनको बेचना. सो सच काइंड ऑफ एसेट्स के लिए शॉर्ट हेजेस आर रियली वेरी अप्रोप्रिएट. राइट, अ लॉन्ग हेज इज अप्रोप्रिएट व्हेन अ कंपनी नोज दैट इट विल हैव टू परचेज एन एसेट इन द फ्यूचर. इट कैन ऑल्सो बी यूज टू ऑफसेट द रिस्क फ्रॉम द एग्जिस्टिंग शॉर्ट पोजिशंस. ये उस वक्त अप्रोप्रिएट होगा व्हेन कंपनी नोज दैट इट विल हैव टू परचेज एन एसेट इन द फ्यूचर. जब कंपनी को यह पता हो कि उन्होंने फ्यूचर में इट विल हैव टू परचेज एन एसेट इन फ्यूचर, इन्होंने फ्यूचर में कोई एसेट परचेज करना. क्या करना है, जब उनको ये पता हो कि हमने फ्यूचर में ये एसेट परचेज करना है. फॉर एग्जांपल आप वही जो मैंने कहा कि अगर फार्मर है उसने सेल करनी थी, हो सकता है कोई प्रोड्यूसर है जिसकी कोई फैक्ट्री है एंड ही वॉन्ट्स टू बाय ऑल दोज प्रोडक्ट्स. तो जब आपको पता हो कि आपने थोड़े अरसे में इसको परचेज करना है तो इट कैन बी यूज टू ऑफसेट द रिस्क फ्रॉम एन एग्जिस्टिंग शॉर्ट पोजिशन. सो दिस इज अप्रोप्रिएट जब प्रोड्यूसर को या कंपनी को ये पता कि हाँ थोड़े अरसे में इसको परचेज करने वाली है. सो दैट इज व्हाट द लॉन्ग हेज इज. ओके, मूविंग ऑन, वी हैव बीन टॉकिंग अबाउट द परफेक्ट हेज. मैंने आपको बताया था कि परफेक्ट हेज कोई चीज नहीं होती या परफेक्ट हेज अवेलेबल नहीं होता. एंड व्हाट इज दैट, डज अ परफेक्ट हेज ऑलवेज लीड टू अ बेटर आउटकम देन द इम्परफेक्ट हेज. अ परफेक्ट हेज इज वन दैट कंप्लीटली एलिमिनेट्स द हेजर्स रिस्क. ये मतलब एक आइडियल कंडीशन है, जैसे कि नाम से जाहिर है, अ परफेक्ट हेज इज वन दैट कंप्लीटली एलिमिनेट्स द हेजर्स रिस्क. ये परफेक्ट हेज वो होता है जो कि हेजर का जो रिस्क है वो कंप्लीटली एलिमिनेट कर देता है. अ परफेक्ट हेज डज नॉट ऑलवेज लीड टू अ बेटर आउटकम देन एन इम्परफेक्ट हेज. लेकिन जरूरी भी नहीं है कि परफेक्ट हेज जो है उसका आउटकम हमेशा बहुत अच्छा हो एज कम्पेयर टू द इम्परफेक्ट हेज. इट जस्ट लीड्स टू अ मोर सर्टेन आउटकम. यानी परफेक्ट हेज का मतलब यह है कि वो हमें ज्यादा परफेक्ट आउटकम की तरफ हमें ले जाएगा. लाइक हेज, परफेक्ट हेज से मतलब यह कि आपने जो चीजें आपने फोरकास्ट की हुई हैं या जो चीजें आप एक्सपेक्ट कर रहे हो वो उसी तरह से हो जाए, दैट इज व्हाट द परफेक्ट हेज इज. और इनफैक्ट परफेक्ट हेज डज नॉट एग्जिस्ट. जैसे कि मैंने आपको इससे पहले भी बताया, परफेक्ट हेज जैसी कोई चीज नहीं होती. राइट, सो परफेक्ट हेज इट डज नॉट एग्जिस्ट इनफैक्ट.
Consider a company that hedges its exposure to the price of an asset. Suppose the asset's price movements prove to be favorable to the company. A perfect hedge totally neutralizes the company's gain from these favorable price movements. An imperfect hedge, which one partially neutralizes the gains, might will give a better outcome. Like हो सकता है कि जो imperfect hedge है उससे आपको ज्यादा फायदा हो जाए. अब आप ये सोचेंगे कि फिर मैं आपसे परफेक्ट हेज की क्यों बात कर रही हूँ. परफेक्ट हेज जो है वो आपको सर्टेन आउटकम के करीब ले जाएगा, लाइक जो जो चीज होनी है उसके करीब ले जाएगा, जो आपने फोरकास्ट किया उसके करीब ले जाएगा. लेकिन कई दफा ये होता है कि इम्परफेक्ट हेज या जिसके बारे में आपने ज्यादा बेहतर फोरकास्टिंग नहीं की हुई, हो सकता है कि वो आपको ज्यादा बेहतर आउटकम पे ले जाए, ज्यादा बेहतर आपको एज कम्पेयर टू जो परफेक्ट हेज देने जा रहा है उससे बेहतर आपको आउटकम पे ले जाए. रिपीट करूं, समझ नहीं आया? ओके, लेट मी रिपीट इट फॉर यू. परफेक्ट हेज का मतलब ये है कि परफेक्ट हेज इज गोइंग टू लीड अस टू द मोर सर्टेन आउटकम, हमें वो ज्यादा सर्टेन आउटकम की तरफ ले जाएगा. इम्परफेक्ट हेज वो होगा जो कि हमें हो सकता है कि बहुत अच्छे आउटकम की तरफ ना लेके जाए, और ये भी हो सकता है कि वो हमें ज्यादा बेहतर आउटकम की तरफ ले जाए. ये बिल्कुल एक तरह के गेस वर्क है इम्परफेक्ट हेज जो है. और परफेक्ट हेज जो है वो जैसे कि मैंने आपको बताया डज नॉट एग्जिस्ट, दैट इज जस्ट दैट इट लीड्स अस टू अ मोर फेवरेबल आउटकम एज कम्पेयर टू द इम्परफेक्ट हेज. सो दिस इज बेसिकली द पॉइंट दैट यू मस्ट रिमेम्बर. परफेक्ट हेज जैसी कोई चीज एग्जिस्ट नहीं करती. व्हाई? बिकॉज परफेक्ट हेज नेवर एग्जिस्ट, या इट कैन बी क्लोज टू द परफेक्ट. लेकिन हमारे लिए बेहतर भी यही है कि हमारे लिए हमारे पास इम्परफेक्ट हेजेस हों. इम्परफेक्ट हेज का मतलब यह है कि वहां पे थोड़ा सा ना आप ये समझ लें कि थोड़ा सा चांस है या मार्जिन है फॉर डूइंग सम एक्सपेरिमेंट, जिसकी वजह से कई दफा इम्परफेक्ट हेज के जो आउटकम्स हैं दे आर मच बेटर एज कम्पेयर टू द परफेक्ट हेज. सो वी आर गोइंग टू डू सर्टेन एग्जाम्पल्स अबाउट द हेज रेशियोज एंड अबाउट डिफरेंट थिंग्स विच वी हैव प्रीवियसली डन. सो सम प्रॉब्लम्स फॉर यू. Suppose that जितनी देर में ये मैं आपके लिए लिख रही हूँ उतनी देर में आप हेज रेशो का फार्मूला जरा रिवाइज करके रखेंगे अपने पास के. हेज रेशो का फार्मूला क्या है और फिर हम देखेंगे कौन सबसे पहले इसको सॉल्व करता. सपोज दैट द स्टैंडर्ड डिविएशन ऑफ क्वार्टरली चेंजेस in the price of a commodity is $0.65. the standard deviation of quarterly changes in the future price on the commodity is .81. And the coefficient of correlation between the two changes is .8. What is the optimal hedge ratio? For a 3 months contract जी हेज रेशो क्या है
And what does it mean? अच्छा जी, प्रॉब्लम आपके सामने एक दफा दोबारा पढ़कर सुनाती हूँ. सपोज दैट द स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द क्वार्टरली चेंजेस इन द प्राइस ऑफ अ कमोडिटी इज 0.65. द स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द क्वार्टरली चेंजेस इन द फ्यूचर प्राइस ऑन द कमोडिटी इज 0.81 एंड द कोरिलेशन कोफिशिएंट बिटवीन द टू चेंजेस इज 0.8. व्हाट इज द ऑप्टिमल हेज रेशियो फॉर द 3 मंथ्स कॉन्ट्रैक्ट? सो द ऑप्टिमल हेज रेशियो फार्मूला rho standard deviation of s divided by standard deviation of future price. Correlation coefficient is this one, yeah, 0.8 into this is the standard deviation of the quarterly changes in the price of the commodity, yeah. और ये फ्यूचर प्राइस है. द स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ द क्वार्टरली चेंजेस इन द फ्यूचर प्राइस ऑन द कमोडिटी इज 0.81. यहाँ साइड पे आपके लिए मैं लिख लेती हूँ. रो इज इक्वल टू 0.8, जैसा कि आपको नजर आ रहा है. स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एस इज इक्वल टू 0.65. स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एफ इज इक्वल टू 0.81. अच्छा जी, कैलकुलेटर ले लें, इसको कैलकुलेट करें. So it is equal to 0.64. आप इसको होल कर लें, 0.642 और 64.2%. दिस इज द ऑप्टिमल हेज रेशियो. दिस मीन्स दैट द साइज ऑफ द फ्यूचर पोजिशंस शुड बी 64.2% ऑफ द साइज ऑफ द कंपनीज एक्सपोजर इन अ 3 मंथ हेज. अब इसका मतलब क्या है? 0.642 का मतलब यह है कि द साइज ऑफ द फ्यूचर पोजिशंस शुड बी 64.2% ऑफ द साइज of the company's exposure in a 3 months hedge. ठीक हो गया. सो दिस इज द फॉर्मूला फॉर कैलकुलेटिंग द ऑप्टिमल हेज रेशो. जैसे कि आपने देख लिया, हमने ये प्रॉब्लम सॉल्व किया आपके सामने. स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एस वॉज गिवन, स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एफ वॉज गिवन, correlation coefficient was given. We can calculate the optimal hedge ratio. उसका मतलब क्या है? उसका मतलब यह है कि size of the futures positions should be 64.2% of the size of the company's exposure in a 3 months hedge. Okay? Similar kind of example, changing beta. A company has 20 million portfolio. Portfolio with a beta of 1.2. It would like to use futures futures contract on the S&P 500 to hedge its risk. The index is currently standing at
1080 and the each contract is for delivery 250 times the index. What is the hash that minimizes risk? Any number of contracts to be shorted humne and star calculate karna is example mein. What is the hash that minimizes what should the company do if it wants to reduce the beta of the portfolio to 0.6. Okay, so formula that is used for the number of contracts to be shorted, beta P by A. Beta ki value hai 1.2, P ki value 20 million, A 1080 index ki with this aap isko multiply karenge, you will get this A. This is beta P divided by A. Putting values, solving 1.2 multiplied by 20 million divided by 1080 divided by 250, it is equal to 88.88 something. It means it is 88.9, ya isko hold kar le 89. Iska matlab hai 89 contracts should be shorted for hedging purpose is particular situation mein. So to reduce the beta, agar hum beta ko kam kar le to the value of 0.6, to kya hoga? बाकी सारी वैल्यूज वही रहने देंगे हम. 1.2 के बजाय वी आर रिप्लेसिंग द वैल्यू ऑफ बीटा बाय दिस. सो लेट्स कैलकुलेट 0.6 मल्टीप्लाइड बाय 20 मिलियन so it is equal to 44.44, half ho jata 45 ya 44.5 kar le aap usko 45 kar le. So the number of contracts to be shorted if beta ki value hum 1.2 se reduce karke 0.6 pe le jaye to hamare paas total number of contracts to be shorted is equal to 45. Theek ho gaya. Ek aapko business snapshot batati hu. That is about the rolling hedge forwards. Sometimes rolling hedges forward can lead to a cash flow crisis. The problem was illustrated dramatically by the activities of a German company, MG, in the early 1990s. MG sold a huge volume of 5 to 10 years heating oil and gasoline fixed price supply contracts to its customer at 6 to 8 cents above market prices. It hedged its exposure with long positions in the short-dated future contracts that were rolled forward. As it turned out, the price of the oil fell and there were margin calls on the future positions. आपको पता है students के जब भी future जब भी prices fall होंगी तो margin calls generate हो जाएंगी future contracts के ऊपर. Considerably short-term cash flow pressures were placed on MG
The members of MG who devised the hedging strategy argued that these short-term cash flows were offset by some positive cash flows that would ultimately be realized on the long-term price contracts. However, the company's senior management and its banker became concerned about the huge cash drains. As a result, the company closed out all the hedge positions and agreed that its customer that fixed price contracts would be abandoned. The outcome was the loss of 1.33 billion. तो स्टूडेंट समटाइम्स ऐसा होता है कि अगर आपने हेजिंग को आपने उसको रियलाइज नहीं किया प्रॉपर तरीके से एंड यू डू नॉट नो हाउ मेनी नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स टू बी शॉर्टेड तो इस तरह के लॉसेस आपको हो सकते हैं. सो स्टूडेंट समराइजिंग ऑल दी हेजिंग स्ट्रेटजीज जो हमने फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स में पढ़ी हैं आज हम इसको क्लोज करेंगे बाय समराइजिंग डिफरेंट पॉइंट्स. हमने इसमें क्या कुछ पढ़ा, क्या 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 चीजें हमने बहुत वैरायटी ऑफ डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स हमने इसमें इसमें देखे हैं, इसमें हमने लर्न किए हैं. सो इट हैज बेसिकली दिस चैप्टर हैज डिस्क्राइब्ड वेरियस वेज इन विच कंपनी कैन टेक पोजीशन इन द फ्यूचर कॉन्ट्रैक्ट्स टू ऑफसेट एन एक्सपोजर टू द प्राइस ऑफ एन एसेट इफ द एक्सपोजर इज सच. और हमने ये देखा था कि हम एक्सपोजर में भी हमने पहले कंसोलिडेटेड नेट एक्सपोजर कैलकुलेट करने का मैंने आपको तरीका बताया था कि सबसे पहले तो हमने ये देखना कि हमारा एक्सपोजर कितना. अब उस एक्सपोजर को कितना है उसके लिए हमने पहले कंसोलिडेटेड नेट पोजीशंस कैलकुलेट की थी हर एक की, अगर आपको याद हो लास्ट लेक्चर के अंदर. और हमने ये देखा था कि हर करेंसी में हमारा एक्सपोजर कितना, पहला ये स्टेप था आइडेंटिफाई द एक्सपोजर कितना है, इंटेंसिटी कितनी है. उसके बाद जो हमारा अगला स्टेप था वो ये था कि उस एक्सपोजर को जब आपने वंस आइडेंटिफाई कर लिया तो देन यू आर गोइंग टू फाइंड आउट दैट वेदर टू हैच ऑल द एक्सपोजर और सम पार्ट ऑफ इट. ठीक है ना, पहले फिर आपने ये डिसाइड करना कि हैच करना भी है या नहीं. और फिर थर्ड स्टेप में आपने ये डिसाइड करना है कि क्या सारे का सारा हैच करना है या उसका कोई पोर्शन हैच करना है. जैसे कि मैंने आपको एक स्टोरी भी सुनाई कि अनएंटिसिपेटेड ट्रांजैक्शंस को सिर्फ हैच कर लें और बाकियों को आप ऑप्शंस के ऊपर हैच कर लें, ऑप्शंस यूज कर लें ताकि आपके पास एक सेफ एंड रह जाए कि आप उसको किस तरह से मटेरियलाइज करते हैं. सो इफ द एक्सपोजर इज दैट द कंपनी गेन्स व्हेन द प्राइस ऑफ एसेट इंक्रीजेज एंड लॉसेज व्हेन द प्राइस ऑफ द एसेट डिक्रीजेज A short hedge is appropriate. If the exposure is the other way around, that is the company gains when the price of the asset decreases and losses when the price of the asset increases, a long hedge is appropriate. So, हमने ये भी पढ़ा कि long hedge और short hedge किन किन positions में या किन किन situations में appropriate होते हैं. जैसे कि मैंने आपको भी example दी थोड़ी देर पहले, short hedge कब available, कब appropriate होगा और long hedge कब appropriate होगा. हमने ये पढ़ा. Then hedging is a way to reduce risk. As such, it would be welcomed by most executives. In reality, there are a number of theoretical and practical reasons why companies do not hedge. जैसे कि हमने इसमें explanations भी पढ़ी कि hedging नहीं करते बहुत सारे लोग क्यों नहीं करते. On a theoretical level, we can argue that shareholders by holding well-diversified portfolios can eliminate many of the risks faced by a company. थ्रेटिकल लेवल पे हम ये आर्ग्यू कर सकते हैं कि शेयर होल्डर्स बाय होल्डिंग वेल डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियोज कैन एलिमिनेट मेनी ऑफ द रिस्क फेस्ड बाय द कंपनी. लाइक उनको हेजिंग करने की जरूरत पेश नहीं आती. वाई? बिकॉज दे कैन डू इट विद द हेल्प ऑफ डाइवर्सिफिकेशन वेरी वेल. लाइक वो अपने उसको अपने आप को डाइवर्सिफिकेशन के थ्रू काफी हद तक अपने आप को बेसिकली तो हमने रिस्क मिनिमाइज करना है ना. तो रिस्क मिनिमाइजेशन तो डाइवर्सिफिकेशन से भी होती है. तो देन व्हाई टू एंटर इनटू द कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म ऑफ हेजिंग. आप कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म ऑफ हेजिंग में क्यों एंटर हो अगर आप डाइवर्सिफिकेशन के थ्रू कर सकते हैं. तो शेयर होल्डर्स का भी कई दफा ये पर्सपेक्टिव होता है कि वो अपने फर्म के रिस्क को मिनिमाइज कर लेते हैं विद द हेल्प ऑफ डाइवर्सिफिकेशन. तो जरूरी नहीं है कि शेयर होल्डर्स चाहें कि हेजिंग में एंटर हो. और मैंने आपको साथ ये भी बताया कि डिग्री ऑफ रिस्क एवर्जन ऑफ द शेयर होल्डर्स भी बहुत काउंट करती है इसमें कि क्या वाकई शेयर होल्डर्स ये चाहते हैं कि कंपनी जो है वो डाइवर्सिफिकेशन करे, क्योंकि क्या उनका रिस्क एप्टीट्यूड कितना है, उनकी रिस्क एपिटाइट कितनी है, फर्म के जो एग्जेक्टिव हैं या जो शेयर होल्डर्स हैं वो कितना रिस्क लेना चाहते हैं फॉर कितना रिस्क ले सकते हैं या उनकी रिस्क टेकिंग प्रोपेंसिटी कितनी है या रिस्क शेयरिंग एटीट्यूड कैसा है. ठीक है ना. So they do not require the company to hedge these risks. हो सकता है कि वो अपने कंपनी के risks को hedge ना करना चाहें या उनकी ये wish ना हो कि हम अपने कंपनी के risks को hedge करें, क्योंकि हो सकता है कि वो diversification के through ही अपने आप को balance कर लें. जैसे और दूसरा हमने ये बात भी पढ़ी थी कि ये भी हो सकता है कि competitors जो हैं वो भी इस बात के
फेवर में ना हो, लाइक कंपेटिटर्स नहीं कर रहे, मार्केट में कोई और हेजिंग टेक्निक्स फॉलो नहीं कर रहा, तो देन व्हाई यू शुड बी डूइंग ऑल दिस, ठीक है ना. ऑन अ प्रैक्टिकल लेवल अ कंपनी मे फाइंड दैट इट इज इंक्रीजिंग रादर देन डिक्रीजिंग रिस्क बाय हेजिंग इफ नन ऑफ इट्स कंपेटिटर्स डज सो. जो मैंने बात अभी आपसे कही कि कई दफा ये होता है कि अगर कंपेटिटर नहीं कर रहा और आप करने जा रहे हो उसको, तो उसका मतलब है कि आप खुद ही से अपना रिस्क इंक्रीज करें, क्योंकि बाकी मार्केट पार्टिसिपेंट्स जितने भी हैं दे आर नॉट डूइंग इट. सो ऑल्सो अ ट्रेडर मे फियर क्रिटिसिज्म फ्रॉम अदर्स एग्जीक्यूटिव्स इफ द कंपनी मेक्स अ गेन फ्रॉम मूवमेंट इन द प्राइस ऑफ द अंडरलाइंग एसेट एंड अ लॉस ऑन द हेज. और ट्रेडर जो होता है दे मे फियर क्रिटिसिज्म फ्रॉम अदर एग्जीक्यूटिव्स. और ये भी हो सकता है कि ट्रेडर को दूसरे एग्जीक्यूटिव्स की तरफ से क्रिटिसिज्म फेस करना पड़े. किस किस्म का क्रिटिसिज्म? जैसे कि एक स्टोरी आपसे शेयर की थी जिसमें सीएफओ की और ट्रेजरर की आपस में कन्वर्सेशन और हार्ड टॉक होगी, इस वजह से कि ट्रेजरर ने यूज कर लिया हेजिंग टेक्निक को एंड सीनियर एग्जीक्यूटिव लेवल दे नेवर न्यू अबाउट द बेनिफिट्स ऑफ दिस पर्टिकुलर हेजिंग टेक्निक. तो सबसे पहले तो ये कि आपने उनको कितना कॉन्फिडेंस मिला हुआ और टॉप मैनेजमेंट कितनी कन्विंस्ड है फॉर टेकिंग दीज डेरिवेटिव्स या टेकिंग दीज हेजिंग स्ट्रेटजीज इन एक्शन. ओके, सो अ ट्रेडर मे फियर क्रिटिसिज्म फ्रॉम अदर एग्जीक्यूटिव्स इफ द कंपनी मेक्स अ गेन फ्रॉम मूवमेंट्स इन द प्राइस ऑफ द अंडरलाइंग एसेट एंड लॉस ऑन हेज. और समटाइम्स ये भी हो सकता है कि हेजिंग करने से उनको लॉस हो जाए एज कम्पेयर टू द प्रॉफिट. एंड इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट इन हेजिंग इज द बेसिस रिस्क. एंड व्हाट इज द बेसिस रिस्क? The difference between the spot price of an asset and its future price. Spot or future price के दरमियान में जो difference होगा, that is called the basis risk. The basis risk is created by the hedger's uncertainty as to what the basis will be at the maturity of the hedge. यह create हुआ है, basically it is created by the hedger's uncertainty as to what the basis will be at the maturity of the hedge. Then coming to the hedge ratio, हमने hedge ratio के बारे में थोड़ा सा पढ़ा. Hedge ratio is the ratio of the size of the positions taken in the future contracts to the size of the exposure. Size of the positions divided by size of the exposure, that was the hedge ratio. It is not always optimal to use a hedge ratio of 1. If the hedger wishes to minimize the variance of a position, the hedge ratio different from 1 may be appropriate. The optimal hedge ratio is the slope of the best fit line obtained when the changes in the spot price are regressed against the changes in the future price. So future changes in the spot price or changes delta S or delta F ko jab hum regress karenge to we are going to get the optimal hedge ratio which is going to be best for a particular firm or for a particular organization. Then isi baat ki stock index systematic risk in an equity for future contracts required is the multiplied by the ratio of the value of the asset underlying one stock index future contracts can be portfolio without changing the stock portfolio. So beta ke number of different I contract that matures later than a strategy known as the appropriate. Aap usi roll on karte hain into the sequence of the future contract. Ek position se dusri position pe every date se pehle. When the first variation, it is the hedger enters into the second month. When the second contract it is closed out and the contract with a later delivery, third wala khatam hoga, second wala khatam hoga, third wala khatam hoga, toh wo fourth mein. This causes the series of the future. So the result of all these future contracts by trade or dated future. Students, this was all about and the hedging strategies. I am sure you have enjoyed it. The numericals, these are pretty important. Going to change the values of beta. Listening to me, for your patience, time. Allah Hafiz. Thank you.